सर प्रणाम सर। हाँ, ये सूचना मिल रही है। आप निकले कि नहीं वहां से? नहीं सर, अभी बराहे में है। हाँ, ये कल्याण बिगा के तरफ आ गए तो आप देख लीजिए, हम एकदम प्यार से बता रहे हैं आपको। सर हमने आपके बहुत कार्यकर्ता घुस रहे इधर उधर से। आप जिला अध्यक्ष है, आप नप जाएंगे, आपको यहाँ रहना ये समझ लीजिए। वो लोग तो पटना चले जाएंगे, सर सर अपना का ये कर लेंगे, आप फंस जाएंगे। हम एकदम आपको क्लियर बता रहे हैं। सर आपकी जिम्मेदारी है सीधा बिहार शरीफ ले जाने उनको। सर कल्याण बिगा में एक भी गाड़ी घुस गई तो देख लीजिए फिर। सर सर। हम्म।